हेलो गाइस, वेलकम टू पाकिस्तानी रियल रिएक्शन। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। मेरा नाम मुद्दसर। नाम मुबशिर। तो यार रिपब्लिक डे आज चल रहा है और तबाही का यार चल रहा है। और सुने आज 50 एयरक्राफ्ट का फ्लाई पास्ट हुआ और लोगों ने हैरान हो गए लोग देखकर। मतलब 50 एयरक्राफ्ट एक जगह से उन्होंने फ्लाई पास्ट किया और मतलब श्रद्धांजलि दी है रिपब्लिक डे की। कैसे दी है वो वीडियो लेकर आए, पहले वीडियो देखते हैं, बाकी बातें करेंगे हम बाद में। काउंट करते हैं 3, 2, 1 एंड स्टार्ट। अभी हमने कर्तव्य पथ पर देखे, अब निगाहें आकाश की ओर, सारे बैठे हैं। हाँ भाई, जहां से वायुसेना का फ्लाई पास्ट शुरू हो रहा है। फ्लाई पास्ट देखते हैं कैसा होने लगा। हाँ भाई, The Flypast, which will have 50 aircraft participating, with the Rafale, the Sukhois, MiG-29s, the Jaguars, the Sarangs, and other helicopters. And here we can see our cameras have caught the Prachand formation coming over the dome of Rashtrapati Bhavan and now moving towards the saluting base at Kartavya Path. 1 LCH, light combat helicopter in the lead, 2 Apache helicopters and 2 advanced light helicopters, Mark 4 aircraft in echelon. The 5 aircraft Arrowhead formation, led by Group Captain Deepak Bishnoi. इजिप्ट के वो बैठे हुए हैं, वो भी हैरान हो रहे। इंडिया के झंडे वाह। These are visual shots taken from the air, from the aircraft, giving you great perspective. And the next formation behind them from the direction of Rashtrapati Bhavan. तिरंगा फॉर्मेशन, जिसमें 5 सारंग ALH लेडर फॉर्मेशन में यहां तिरंगा लहराने को तैयार, 150 किलोमीटर की रफ्तार से तिरंगा लहराएंगे। कोहरे में आज की ये सुबह लिपटी हुई, लेकिन सुबह के मुकाबले रोशनी थोड़ी बेहतर होती हुई और निगाहें सभी की आकाश की ओर। Coloring the sky with the national colors. Nothing can dampen or cloud this spirit. Very soon the next formation, Tiranga. ठंड में बिस्तर छोड़ के अपना है देखने यार, ये देश के लिए प्रेम है भाई। ये देखो, ये मतलब व्हीलचेयर पे बैठे हैं, कुछ लोग व्हीलचेयर पे भी बैठे हुए थे। वो एक तो मिनिस्टर से भारत के ना, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, मिस्र 150 का वो किलोमीटर सदर की भी रफ्तार बैठे से हैं। हाँ वो भी बैठे, सलामी मंच के ऊपर से गुजरेंगे। वो तेजी से। Just to give you a perspective, historically flypasts have a special affinity with parades and form their aerial component, and the flypasts here at the Republic Day Parade have a way of imprinting themselves on the nation's memory. It's the form of an aerial salute. They show respect, display aircraft and showcase flying skills as a form of entertainment to delight the public, and an expectant public waiting to be delighted. Expectant cameramen waiting to catch these birds in the air. The diffused glow of a chilly January morning, witnessing along with all present here the reaffirmation of our national identity, a nation on the move. सारे मिनिस्टर्स बैठे हैं एक साइड में। Men, women, people, culture, creativity, all on the move. And here, the Indian Air Force wanting to redefine the sky space of movement. It's not an easy day to fly, particularly for a fly past. हाँ, fog वगैरह भी है ना। All acrobatics or aerobatics are of course very, very challenging on days like this, but that's what national pride is all about. Rising to the challenge, and that's what our men and women in uniform are all about. आवाजें आई है भाई, लोग अब ऊपर देखेंगे। फ्लाई पास्ट के हिसाब से मौसम काफी कठिन, कोहरा काफी ज्यादा है। इनके ऊपर से गुजरते हैं ना भाई 50 एयरक्राफ्ट।
So expectation, of course, writ large on faces as heads invariably at a slight sound turn skywards and the gaze searches for that glimmer of silver, a message which we would be wanting to send out to the future. That we see you. There's the crowd applauding. ये बड़ा एयरक्राफ्ट है। And we can see a बहुत part of बहुत the है यार, flypast कैमरा की क्वालिटी कितनी कमाल की होती है, लेकिन Going अभी past. देखिए फॉग बहुत है यार, बहुत ज्यादा है। a deep एक desire in एग्जॉस्ट all करके the दिखा pilots रहे हैं। not to disappoint. So notwithstanding the weather, they are trying to show aircraft in the air. मौसम काफी खराब होने के बावजूद, विजिबिलिटी बहुत कम है, उसके बावजूद वायुसेना के विमान सलामी मंच के ऊपर से गुजर रहे हैं। आप प्रॉपर दिखाया गया। नेत्र फॉर्मेशन, ये हमें प्रॉपर वीडियो दिख रही है, उधर नहीं दिख रही, उधर नीचे से देख रही है। उनका नीचे से देख लो। एयरबॉर्न अर्ली ऊपर से वार्निंग बनाएंगे। एंड कंट्रोल विमान AEWNC 4 रफाल एरो फॉर्मेशन में 415 किलोमीटर की रफ्तार के साथ। वाह। 415 किलोमीटर। That was the Netra formation, comprising one airborne early warning and control aircraft with 4 Rafale aircraft साथ में अब in आप सुनते हैं। echelon, going past the saluting base. बड़ा लग रहा है, बहुत देर बहुत लग बड़ी आवाज लग रही है। The Indian Air Force traditionally has been representing the Flypast C-130 है। on all Republic Yeah, ऊपर Day, से and बताया here गया। we have the next formation, स्पाइरट भी दिखाया। the Beam formation, comprising 1 C-17 aircraft with 2 Sukhoi 30 aircraft in echelon, streaming fuel and flying past over the National War Memorial, led by Group Captain A.K. Patnaik. Speed of 555 kilometers per hour. 550। मतलब 50 एयरक्राफ्ट ये पूरे जाएंगे। हाँ, अभी और आएंगे। फ्लाईपास्ट के लिए जगुआर, ये सभी विमान तेजस, ये सारे देश के आएंगे। अलग अलग एयरबेस से उड़ान भरकर यहाँ आते हैं Su-30 ना? और उसके बाद Su-30। सलामी मंच के ऊपर से गुजरते हैं। मिस्र का सदर बहुत खुश है यार। In the words of a बहुत pilot, when impressive। you are up in the sky, the thunder becomes felt in the heart, not in the head. And it is, of course, through Flypast that ceremonial and national pride also imprint themselves on a nation's memory. लोग खामोश हो गए बिल्कुल देखने के लिए। हाँ, उत्सुकता और प्रतीक्षा, थोड़ी थोड़ी देर बाद आते हैं ना। सबकी निगाहें आकाश में। For any national celebration to have true meaning, its reasons need to be lived collectively. राफेल था ना एक जो हमने फ्रंट में देखा। यूं आते और चले जाते हैं। हाँ भाई, यार मौसम ना खराब होता और मजा लोगों 6 को आना। जैगुआर 750 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ते हुए ग्रुप कैप्टन NP वर्मा की कमान में। NP वर्मा। साथ एक बड़ा और 2 अभी बताएंगे भी। And
And this is the Trishul formation. 3 Sukhoi 30 Mark I aircraft pulling outwards for the Trishul formation. त्रिशूल फॉर्मेशन सुखोई 30 थे। ग्रुप कैप्टन ए धनखड़ जो त्रिशूल फॉर्मेशन के साथ थे, विक फॉर्मेशन में यहां से उड़ान भरते हुए गए सलामी मंच के ऊपर से। 750 किलोमीटर की रफ्तार। इजिप्ट के प्रेसिडेंट भी सही। In fact, today is a day when the nation and all its symbolic representations take center stage, and the national flag flutters proudly in many more spaces, including in our house. गूंजता हुआ आकाश, रफाल 900 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ते हुए। The Vijay formation, Group Captain R. Kataria just went past the saluting base. The thunder can of course be felt over here. One of the sounds we've all been waiting for. But of course, the fog has dampened the Flypast a little. Not our spirits, just some maneuvers. That the nation is safe and giving us all a feeling of reassurance. खराब मौसम के बावजूद वायुसेना के विमानों का यहाँ शानदार फ्लाईपास्ट और इसी के साथ तो यार वीडियो खत्म। ये था शानदार फ्लाईपास्ट, मजा आया भाई। ये भाई वैसे पिछले रिपब्लिक डे पर इतना धुंध नहीं थी ना, इतना वेदर खराब नहीं था, क्लियर था। 75 जगुआर में बनाया था, वो 75 जगुआर से बना था, 75 वहाँ, लेकिन इस बार 50 एयरक्राफ्ट है टोटल। और क्या कमाल के लास्ट में एंड में राफेल आया भाई, मजा आ गया। राफेल कहता है लैंड आते हैं और स्पीड 900 स्पीड और यार कमाल था यार, मजा आया। देखा पहले हेलीकॉप्टर आए, प्रचंड आया, फिर उसके भारत का स्वदेशी हेलीकॉप्टर आए, फिर असल में मौसम यार ठंड है ना, तो धुंध बहुत है। इधर भी यही सेम सिचुएशन है। कंट्रीज के डिप्लोमेट्स आए हुए थे भाई, बहुत ज्यादा कंट्रीज के आए हुए थे, जिसके भी थे ना, मतलब वो सारे इधर पहुंचे हुए थे। और भी मेहमान आए हुए थे, मिस्र का सदर बैठा हुआ था, वो देख रहा था, वो भी हैरान हो रहा था भाई, क्या कमाल है यार, बहुत मजा आया देखकर यार, कमाल था। और हमें जो उधर बैठे होंगे उन्होंने तो नीचे से नहीं, हमें तो ऊपर से वो फुल बताया है, मतलब अंदर बैठे हुए पायलट तक का बताया हमें यार, मजा आया। आपको गाइस कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइए, क्या कमाल था। वाकई कमाल। इधर ही गाइस वीडियो खत्म करते हैं, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखना तो यार।